ये है हमारे पास महिंद्रा थार रॉक्स और इसमें जो है आवाज़ आ रहा है इंजन कंपार्टमेंट की तरफ से। कस्टमर कंप्लेन है कि वाइब्रेट करती है साउंड। तो जैसे 30-40 से जैसे पिकअप उठाते तो ऐसे एकदम से भर्र करके साउंड आता है। तो वो दिखवाने की कोशिश करते हैं इसमें क्या है, क्या चीज़ का साउंड है। ये थार रॉक्स है नई वाली, कोई ज़्यादा चली नहीं है किलोमीटर, अभी दिखवा देंगे आपको। जैसा कि अभी चला के आपको आवाज़ भी दिखा दिया है ना। एक बार पहले इसका बोनट उठा देता हूँ। ये देखो, ये पाइप जो लूज दिख रहा है आपको, ये वाला जो पाइप है इसका ज़्यादातर आवाज़ आता है। फिलहाल इसको हम फिक्स करके और एक बार रोटेट आउट करके देखेंगे, ठीक है। ये जो वाइब्रेट हो के देख रहे हो, निशान आ रखा है कितना। ये फ्री प्ले है इसमें और ये वाइब्रेट होकर निशान आ रखा है। ये देख पा रहे हो आप, ये पाइप जो है ये वाइब्रेट हो रहा है इसमें। इसको हम हटा के एक बार फिर रोटेट करके दिखाते हैं आपको। फिलहाल ऐसा कोई लूजनेस दिख नहीं रहा है इसमें ऐसी, पर पहले भी मैंने गाड़ी में इसमें ऐसे कंप्लेन सॉल्व कर रखे हैं, इसलिए मेरे को उसी पर डाउट जा रहा है, ठीक है। और ऐसा कुछ दिख नहीं रहा अलग से वाइब्रेट होने वाला। तो फिलहाल हम इसको हटा देते हैं, उसके बाद एक बार रोटेट करते हैं, फिर सेम कंडीशन में आरपीएम लेके देखेंगे। इसको हटाने की कोशिश करते हैं, ये मैं बाहर ही कर देता हूँ इसको। और वाइब्रेट नहीं करना चाहिए इसको, मतलब वाइब्रेट क्या साउंड नहीं आना चाहिए अब इसको इस गाड़ी में। फिलहाल हमने अगर इसका अगर साउंड रहेगा तो नहीं आएगा, इसको हमने हटा दिया। लॉक, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं, इसको दोबारा चलाते हैं। जैसे कि आपके सामने मैंने ये पाइप हटा रखा है। फिलहाल देखते हैं आवाज़ है कि नहीं है, ख़त्म हुआ कि नहीं। ये लो जी, नहीं आ रही है, अब नहीं आया आवाज़, वो आवाज़ बंद हो गया, देख पा रहे हो आप। ये देखो, यही आवाज़ थी इसमें वाइब्रेट होने की, जो कि अब नहीं है। 30 से 40 की स्पीड पे ही आ जाता था, उठाने पे ही आ जाता था। बेसिकली जैसे हम गाड़ी उठाते थे वैसी नॉइज आ जाता था। तो उसी चीज़ का है, एक बार उसको प्रॉपर फिक्स करके हम फिर और एक बार रोटेट करके देख लेंगे। फ़िलहाल तो आप देख रहे हो आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसका मतलब इसी चीज़ का था। तो उसको हम फिक्सअप करेंगे। उसमें हो सकता है तो टाई क्लेम बांधना, टाई क्लेम नहीं तो उसके ऊपर या तो टेपिंग करके फिर उसको फिक्स करने की कोशिश करेंगे। जो प्ले है उसका प्ले ख़त्म कर देंगे उसको, है ना। तो वो आवाज़ नहीं आएगा, उसको प्रॉपर तरीके से फिक्स कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो पसंद आता तो आप लोग लाइक ज़रूर किया करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और प्लीज़ अगर कुछ ऐसा रहता है तो कमेंट करें आप ज़रूर। जहाँ तक है मैं रिप्लाई देता हूँ, सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ, तो उससे मेरे को बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट वगैरह किया करो कि अगर कुछ वीडियो में गड़बड़ है या गलत बना रहा है या कुछ गलती कर रहा हूँ तो ज़रूर आप लोग भी बता सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो ऐसा मत सोचो कि आप यार छोटा क्रिएटर है या कुछ है तो
क्या करना, अगर वीडियो पसंद आता तो भी लाइक तो करो ही, कमेंट कर दो कि हाँ भाई सही बताया या आपकी वीडियो सही है। नहीं अगर कुछ चेंजिंग अगर लगता है आपको कि नहीं इसमें ये चीज़ गलत था तो वो भी बताओ कि भाई आपने ये गलत बताई है, ऐसे नहीं वैसे, कुछ भी कमेंट कर सकते हो आप, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, ओके, धन्यवाद। और देखते हैं अगर पॉसिबल है दोबारा तो आपको ये इसमें और एक वीडियो ऐड करेंगे, नहीं तो आप समझ लो कि ये आवाज़ ख़त्म करने के लिए ये करने से आपका आवाज़ ख़त्म हो जाएगा। ओके, थैंक यू। मोटर भड़ाक दे मारेगा, देखना अभी। यहाँ से वहाँ तक पूरा, ज़्यादा ऊपर नहीं, जहाँ लाल टेप दिख रहा है ना उधर लगा। अभी भड़ाक दे मारेगा भाई। हो गया 5-6 राउंड से ज़्यादा हो गया ना, बस अब देख लो उसमें कभी बैठे भी ना, बैठना भी चाहिए उसमें, उसमें बैठाओ। हाँ अब वाइब्रेट नहीं कर, देख हिला के देखो, फिक्स है ना, बस ठीक है, ये फिक्स होना चाहिए। इसी की वजह से वो जो है ना आवाज़ कर रहा था, इंजन वाइब्रेट कर रहा था, जैसे ही पिकअप उठा रहे थे ना 30 से 40 के बीच में करके ये साउंड आ रहा था। अभी हो गया ये, हमने ये एक आवाज़ तो अभी बंद हो गया, वो प्रॉपर आवाज़ बंद हो गया, लेकिन क्या है दूसरा आवाज़ और आ रहा है। ये यहाँ का आवाज़ तो बंद हो गया, लेकिन ये जो पाइप है ये देखो ये भी खड़क रहा है, और देखना भी आवाज़ आएगी आपको बंद। क्या है ये भी जो है, बस रहने दो, नॉर्मल रहने दो। ये क्या है, ये पाइप भी खड़क रहा है, इसमें लूजनेस है, ये देख पा रहे हो, इस कलम पाइप में भी लूजनेस है, इसके वजह से नॉइज आ रहा है। तो इसमें हम यहाँ पे तो फिक्स हो गया ये, लेकिन क्या है इसमें भी आ रहा है आवाज़, तो उसको टाई क्लैंप मार देंगे ऐसे करके, इस पाइप से ऐसे ब्रैकेट से टाई क्लैंप मार देंगे फिलहाल, तो आवाज़ बंद हो जाएगा। चलना एक बार रेस दो रेस, नहीं आ रहा ना, नहीं आ रहा, ठीक है नहीं आ रहा। अगर यहाँ पकड़ने पर नहीं आ रहा है, ठीक है, अब छोड़ दे हूँ, अब देखते हैं, आ गया आ गया, ठीक है ये इसको भी करते हैं। और नहीं, और बांध दो फिर ना ना हिल नहीं रहा हो ना, नाम नहीं मिल रहा, उसको और बांध देना। इधर बिल्कुल क्लैंप के पास कर रहा है यहाँ, उसका पॉसिबल है तो क्लैंप पर ले लो, नीचे वाले के नीचे, हाँ काले वाले पर चढ़ाओ तो नहीं चढ़ेगा ना आप तो मार रही है। ठीक है, तो अब और टाइट कर दो हल्का, ठीक है, बस बस बस, इसको होगा तो कटर से काट दो, नहीं तो पीछे की तरफ फोल्ड कर दो, काट दे रहा हूँ। काट दो, काटने जरूरत नहीं भी है तो यहाँ पे फोल्ड हो जाएगा। यही आवाज़ के लिए वो वाली थार आई थी, कितने 3 डीलरशिप से रिटर्न होके आई थी। मुकेश जी आपको पता होता तो कर दिए होते, ये वाला ना, हैं? ये जाऊंगा। अब लो आप एक बार सेम एक्सीलेटर लेना और वो करना, ठीक है। नहीं है ना अब, हाँ नहीं है, ठीक है। चलो भाई फाइनली ये आवाज़ हो गया, सोलह डीसी का था और कई
जगह से ये गाड़ी भी 2 डीलरशिप से तो ये रिटर्न आई है, और एक और इससे पहले हमने गाड़ी करा था वो 3-4 डीलरशिप से किसी को आवाज़ ही नहीं समझ में आ रहा था, नहीं मिल रहा था। तो वो भाई भी आए थे एक शॉर्ट वीडियो देख के हमारी। ठीक है, अभी देख पा रहे हो आप, इसमें फ़िलहाल अभी रफ रोड पे ही है, कोई आवाज़ नहीं है। अब पहले इस रोड पे बहुत ज़्यादा मतलब रफ रोड पे साउंड था, अभी आप इस गाड़ी में देख सकते हो अभी कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। दोस्तों आप हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक किया करो, शेयर किया करो, कमेंट किया करो, इससे हमें भी पता चलेगा कि भाई मैं भी सीख सकता हूँ आप लोगों से ही कि भाई मैं सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ। पता कैसे चलेगा? व्यू तो चलो किसी वीडियो पे अच्छा चला जाता, व्यू कितने पे नहीं जाता, लेकिन अगर 2 4 5 बंदे 10 बंदे भी अगर कमेंट करते हैं तो उससे पता लगता है कि हाँ भाई वीडियो ठीक है या कुछ सुधार की ज़रूरत है या कुछ। क्योंकि मेरे पास नॉर्मली मैं मोबाइल से वीडियो बनाता हूँ और कोई ऐसा एक्स्ट्रा गैजेट नहीं है, ना टूल है अभी फ़िलहाल, क्योंकि मेरा अभी यूट्यूब से कोई इनकम नहीं है। तो फ़िलहाल मैं अभी बना ही रहा हूँ, डाल ही रहा हूँ, जब जिस दिन हो जाएगा देखूँगा तो कुछ करेंगे, या फिर आप लोग कुछ कमेंट में बता सकते हो कि नहीं आपको ये चीज़ की ज़रूरत है या ये। ठीक है, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करें हमारी वीडियो पे कैसी लगती है आपको। ओके, थैंक यू। अभी फ़िलहाल रोड टेस्ट में है, कंपनी आने वाला है हमारा, फ़ोन अब रखते हैं। बाय बाय, टाटा।